अस्सलाम वालेकुम सर, ये इत्तेहाद कमर्शियल है, पूरी पट्टी डूबी हुई है और इसमें भी अभी हमारा DKTCC का मैन होल का ढक्कन खोल के कोशिश की गई है कि पानी यहाँ से इसको मूव करा दिया जाए। सारा ये पानी पूरा डूबा पड़ा हुआ है, ये वहाँ तक उधर भी आप देख रहे हैं कमर्शियल स्पेस सारी डूबी हुई हैं। और हमारे हैंड होल्स को शायद ये समझ लेते कि ये सैवरेज लाइन का हैंड होल है, बहरहाल इसको कर दिया गया है।